तो बनाएगा बुलडोजर। पहले बुलडोजर का काबिन लगा देंगे, फिर इसको ऐसा कर देंगे, फिर इसका चक्का लगा देंगे, फिर बाद में इसको हमारा बुलडोजर का ये लगा देंगे पूरा फ्रेम, फिर बाद में बुलडोजर का ये लोडर लगा देंगे, फिर इसको लगा देंगे, फिर हमारा गाड़ी चलेगा घुर घुर घुर। तेल भर देंगे रेड को रेड में। अभी रेड वाला लेंगे, नोजल डाल देंगे गाड़ी का टांग में, पंप भरेंगे, हो गया हमारा पंप भरना। फिर चलेंगे गाड़ी घुर। लोडर मार देंगे, फिर हम मिट्टी साफ करेंगे, गुड़ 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 गुड़। हमारा मिट्टी पूरा साफ हो गया, जमीन पूरा साफ हो गया। फिर लोडर ले लेंगे, गाड़ी चलाएंगे, गियर डालेंगे, ट्रेन आएगा, गेट बंद हो गया, रेड लाइट जल गया। अभी ट्रेन आएगा, कुछ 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 कुछ। अभी गेट खुल गया, हमारा ट्रेन चल गया। अभी गियर देंगे, गियर डाल दिए, गाड़ी हमारा चल गया। अभी गाड़ी को कहाँ लेंगे हम? गाड़ी को अभी ले लेंगे किधर? सर्विस सेंटर। देखोगा अभी सर्विस करेंगे गाड़ी का। देखो कितना मैला हो गया। अभी गाड़ी हो गया, अभी कलर करेंगे, कलरिंग करेंगे। अभी देखो हमारा कलर रेडी हो गया, आगे का लोडर का हो गया। फिर इंजन करेंगे, अभी कैबिन का करेंगे। अभी हमारा लोडर सर्विस हो गया, नीचे उतार देंगे गाड़ी। हमको प्राइज मिल गया, हमारा जमीन साफ हो गया। अभी लेंगे जेसीबी, चक्का बनाएंगे, जेसीबी बनाएंगे। अभी चक्का लगा देंगे, जेसीबी का काबिन लगाएंगे, फिर जेसीबी का स्टैंड लगाएंगे, सीढ़ी लगा दिए। फिर जेसीबी का इंजन लगाएंगे, अभी इंजन लग गया। फिर इसका और एक टायर लगा देंगे, आगे का टायर। फिर इसके जेसीबी का क्या लगाएंगे, जेसीबी का अभी लगा देंगे, अभी लगा देंगे जेसीबी का बकेट। जेसीबी का बकेट लगा दिए। अभी हम लगाएंगे जेसीबी का सूंड लगा देंगे, अभी लगा दिए। एक आधा सूंड लगा दिए, अभी एक बड़ा वाला सूंड लगा देंगे। जेसीबी हमारा तैयार हो गया, गाड़ी चालू हो गया। गुड़ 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 गुड़, गाड़ी में अभी चालू हो गया। भ्रूम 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 भ्रूम। ये देखो होल है, इसको बंद कर देंगे, गाड़ी चलेगा। भ्रूम। इधर देखो पानी जमा हुआ है, इसको पानी हटा देंगे। ये भी नाला पाइप को पानी में ऊपर डाल देंगे, पानी खत्म हो गया। फिर चलेंगे। फिर हम आगे रोड पे आगे, देखो रोड पे आगे, जमीन में आगे खुदाई चालू करेंगे। खुदाई हो गया, चलो चलेंगे। अभी ट्रक को तैयार करेंगे, इसका डाला लगा देंगे, चौपहिया लगाएंगे, फिर इसका एडजस्ट धुआं नाला लगा देंगे और चक्का लगा देंगे, फिर इसका काबिन लगाएंगे। अभी ट्रक हमारा तैयार हो जाएगा। अभी देखो अभी तैयार हो गया हमारा ट्रक, अभी चालू होगा। भ्रूम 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 भ्रूम। अभी आगे पेट्रोल पंप पे, अभी इसको डाल देंगे, इधर पंप छोड़ेंगे। घुस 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 घुस, हो गया हमारा फुल, बंद कर देंगे, गाड़ी चलेगा। गुच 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 गुच। खुदाई हुआ है, इधर बाली सैंड हम डाल देंगे, बालू डालेंगे। भूम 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 भूम।
धूम हो गया। अभी गाड़ी चलेगा, धूम धूम धूम। अभी गाड़ी को लेकर जाएंगे सर्विस सेंटर, गियर डालेंगे, घूम गाड़ी चलेगा। क्रॉसिंग आ गया, रेड लाइन है, अभी ये आदमी लोग जाएंगे। चलो चलो जल्दी चलो, अभी ग्रीन हो गया, गाड़ी गिर देंगे चलेंगे। बूम, पहुंच गए सर्विस सेंटर। अभी क्या करेंगे, गाड़ी को हम लोग सर्विस कर देंगे। वो देखो कितना रस्ट लग गया। अरे मारे घूम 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 घूम। अरे घर ग्राइंडिंग मार देंगे। अभी हो गया, कलरिंग स्प्रे करेंगे और एक बार कलर स्प्रे कर देंगे। अभी अधरा हमारा देखो कितना सुंदर लग रहा है, और थोड़ा बचा हुआ है कलर। अभी हमारा ट्रक कंप्लीट हो गया, नीचे उतार देंगे, गाड़ी स्टार्ट कर। गुच्चू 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 आ गया, हमारा कंप्लीट हो गया। देखो प्राइज मिल गया। अब इसको तैयार करेंगे और लगा देंगे, इसको गाड़ी का ऊपर लगा देंगे, गाड़ी सूंड लगाएंगे, चक्का लगा देंगे, अभी ये लगा देंगे, अभी इसको लगा देंगे, लगा गाड़ी नीचे आएगा। गुच्चू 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 गुच्चू। अभी हमारा रोड में हमारा गाड़ी चल रहा है। कुछ कुछ, माय गॉड, पोल आ गया, इसको बना देंगे, पोल को कंप्लीट करेंगे, अभी इसको इधर दे देंगे। अभी देखो हमारा पोल कंप्लीट हो गया, कंप्लीट हुआ। अभी चलेगा गाड़ी, कुछ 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 कुछ। देखो इधर पड़ा है, इसको रख देंगे टूल बॉक्स में। अभी आगे चलेंगे, गुच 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 कुचु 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 कुचु। आ गया हमारा जमीन में। देखो हमारा जमीन में घर बनाएंगे, अभी इसको में मिट्टी को लेवल कर देंगे। डुकुच कुच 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 गुटू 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 गुड्डू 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 गुड्डू। अभी हो गया हमारा मिट्टी लेवल, पीछे चल जाएंगे, कुछ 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 कुछ। अभी गाड़ी चालू कर देंगे, गियर देंगे, अभी रेल लाइन आ गया, अभी पड़ गया हमारा गेट, अभी आएगा ट्रेन, कुछ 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 कुछ। अभी ट्रेन चला गया, अभी गेट खुल जाएगा, गाड़ी चलेगा आगे। आ गया हम लोग सर्विस सेंटर। हमारा गाड़ी को थोड़ा साफ कर देंगे, आ जाओ, शैम्पू लगा के धो देंगे, स्प्रे मारेंगे, कुछ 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 कुछ। अभी इसको रोलन घुमा देंगे, गाड़ी वॉश हो जाएगा। अभी देखो कितना नया हो गया हमारा गाड़ी। अभी इसको पानी मारेंगे, वाह हमारा गाड़ी देखो कितना नया हो गया। चलो कुछ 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 कुछ। हमारा गाड़ी कंप्लीट कर दिया काम। वाह प्राइज